नहीं चाहिए बल्कि उससे भी इलेक्ट्रिक गाड़ी इलेक्ट्रिक आपके फेवरेट एफएम तड़का पर ये थे श्री गाने आप सुन रहे हैं तड़का जाम स्टूडियो विद स्टार आयुष। ओ अब टाइम ही कितना बचा है? आयुष और म्यूजिक है दिल का सुकून सुनकर अंदर से डर लग रहा है कि सब कुछ सही तो हो जाएगा ना। रेडियो सिटी आपने ट्यून किया है, नुक्कड़ आपके साथ है। आपको पता चला होगा कि कल राजू श्रीवास्तव जी वर्कआउट करने के दौरान अच्छा फील नहीं कर पाए थे। पता चला कि उन्हें हार्ट अटैक आया, उनसे उन्हें एडमिट कर दिया गया दिल्ली के एम्स में। और कल शाम तक तो एक अपडेट और आई थी उनके सोशल मीडिया पर भी कि आप दुआओं में मुझे याद रखिए और कीप प्रेइंग, है ना। उनकी हालत वैसे भी काफ़ी कंट्रोल में आ रही थी, लेकिन अभी एक नई अपडेट आएगी करीब दूर करके स्फूर्ति जगा। भारतवर्ष मना रहा है आजादी का अमृत महोत्सव। एफएम तड़का पर अब सुनिए आजाद भारत के 75 माइलस्टोन्स। 15 सितंबर 1959 को भारत में टेलीविजन की शुरुआत हुई। ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर में एजुकेशनल प्रोग्राम्स, हर रोज आधा घंटे का टेलीकास्ट। टीवी के इस प्रसारण को टेलीविजन इंडिया का नाम दिया गया। 1975 में टेलीविजन इंडिया का नाम स्टोर पर न्यू सुखाड़िया सर्कल पंचवटी उदयपुर। पूर्णिमा यूनिवर्सिटी, जहां पढ़ाई नॉर्मल बात टीटी दे रही है। के समाचार 2020 अपनी हम से जल्दी सही हो जाए। इंफोटेनमेंट का कंप्लीट पैकेज, स्वाद भी डब बाद से लेकर आज से जो कि रूट पे जाके काम करेंगे।